हमारी छाबरा आंटी की रेसिपी से बनी हुई ये करारी करारी चकली की रेसिपी ज़रूर देखिएगा। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरे सारे फ्रेंड्स कैसे हो? सब लोग बढ़िया, एकदम फर्स्ट क्लास मजे में है ना। वेरी गुड फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ एक रिक्वेस्टेड रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। मुझे होमवर्क मिला था कि चकली की रेसिपी शेयर करें, तो आज मैं आपके साथ चकली की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये चकली खाने में इतनी टेस्टी है कि पहले हम एक उठाएंगे, फिर दूसरा उठाएंगे, तीसरा कब उठाएंगे पता ही नहीं चलेगा। मतलब बहुत ही कमाल की बनी है। और ये चावल के आटे की बनी है। और वही स्टीमर जो आया है अभी, स्टीमर ये भी स्टीम करके बनाई गई है। कमाल की रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी है। आप सभी लोग जब दिल करे ये चकली बना सकते हैं। किसी भी त्योहार में बना सकते हैं, कहीं घूमने जा रहे हैं तो नाश्ते के लिए बना सकते हैं, और अपनी खुद की शाम की चाय के लिए भी। तो आइए देखते हैं आज हम लोग ये मस्त चकली बनाने की रेसिपी। और एक खास बात कि जब भी मैं अपना चॉपर यूज करती हूँ, मिनी चॉपर, तो जिस भी रेसिपी में चॉपर यूज होता है तो उस बार जरूर कमेंट आता है आपने ये चॉपर कहाँ से लिया, कितने का लिया, लिंक दें। तो वो वाला हमने फ्लिपकार्ट से लिया था और 1-1.5 साल पुराना हो गया। मेरे पास उसकी लिंक नहीं है, मैंने ढूंढ निकाला है अमेजन में। ये बहुत ही अच्छा और सस्ता और उससे थोड़ा बड़ा है ये। तो आज हम लोग इसको अनबॉक्स करेंगे और इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करूंगी। मेरे जिन फ्रेंड्स के पास मिनी चॉपर नहीं है तो वो सब लोग ये ले लेना, फिर जब अभिलाषा इसके साथ रेसिपी शुरू करेंगी तो आपके काम आएगा। तो आज हम लोग इसको अनबॉक्स करेंगे। आज सुबह मैंने बच्चों के टिफ़िन के लिए आलू गोभी की सूखी सब्जी बनाई थी और रोटी बनाई थी, और उनके जाने के बाद बनाई है दाल। तो ओम दाल रोटी सब्जी लेकर के जाने वाले हैं और वही वो खाते हैं हमेशा की तरह। सुबह में बच्चे सब्जी रोटी लेकर के गए हैं और मेरी सुबह वाली रसोई के बाद मैंने सारा क्लीनिंग कर लिया है। तो क्योंकि मुझे अब ये तैयारी करनी है चकली की, तो इसलिए मैंने सारे सामान निकाल लिए हैं। और उससे पहले कि ओम का टाइम हो गया निकलने का, तो उनका नाश्ता लगा करके दे दिया है और टिफ़िन पैक कर दिया है। वो वही खाना खा के जाते हैं जो इस टाइम मैं बनाती हूँ सुबह के समय में, इसलिए दाल सुबह ज़रूर बनाती हूँ। दाल सब्जी रोटी उनको खाना दिया है। 1/4 कप जितनी सूजी, एकदम बारीक वाली सूजी ली है हमने, बिल्कुल थोड़ी सी, यानी आप 4 चम्मच भी ले सकते हैं। और गुनगुने दूध में इसको भिगो लेंगे। तो ये इसको हमने गुनगुने दूध में भिगो लिया है। ये देखिए अभी गीली सी है और इसे हम लोग ढक करके रख देंगे। तो 1 घंटे ये इसी तरीके से रखे रहने देंगे। खूब अच्छी सी सॉफ्ट नरम हो जाती है सूजी। अब हमने एक कॉटन का कपड़ा लिया है, मलमल का कपड़ा, उसे पानी से पहले गीला कर लिया है। एक रुमाल जैसा आप ले सकते हैं और एक प्लेट के ऊपर बिछा लिया है। इस कपड़े के ऊपर हम 3 कप चावल का आटा डालेंगे। इसे हमने पहले से छान लिया है, एकदम बारीक है, किसी तरह की कोई गुठलियाँ गांठें ऐसी कुछ भी नहीं है। 3 कप चावल का आटा, उसे हम इस तरीके से इस रुमाल में पोटली जैसा बना लेंगे। रुमाल पानी से धो के निचोड़ लिया है हमने, हल्की गीली है, और इस तरीके से गांठ लगा देंगे। तो चावल के आटे की पोटली तैयार हो गई है। अब हमने स्टीमर गरम करने रखा है, जिसमें हमने 2 गिलास पानी डाला है, 1 टुकड़ा नींबू का डाला है। और ये नींबू का टुकड़ा इसलिए डाला है कि नीचे तली पे निशान ना बने। और इसके ऊपर रखेंगे स्टीमर। जैसे ही पानी खौलने लग जाता है, भाप ऊपर आने लग जाती है, तो हम ये चावल की पोटली इसमें रख देंगे। तो इस तरीके से हमने पोटली रख दी है और इसे हम लोग ढक देंगे। अब ढक दिया है हमने, आँच अभी तेज़ थी, फिर अब हमने धीमा कर दिया है और धीमी आँच में इसको हमें करीब 15 मिनट तक स्टीम देनी है। अंदाज से ऐसे 15, 16, 17 मिनट तक करीब, मतलब 20 मिनट से पहले ही, 10 मिनट से थोड़ा ज़्यादा। और जब ये तेज़ ऐसी भाप निकलने लग जाती है तो आँच धीमी कर लेंगे और धीमी आँच में इसे ऐसे 5 मिनट के लिए स्टीम करने देंगे। हमने इसको 15 से 17 मिनट तक के लिए भाप दिखलाई है, उसके बाद इसको बाहर निकाल दिया है। तो ये देखिए चावल का आटा अच्छे तरीके से पक जाता है भाप में। ऐसी जो हमने कपड़ा में लगाया था ना, वो पूरी गांठ जैसी तैयार हो जाती है, एकदम पत्थर जैसा हो जाता है। अभी आप देखेंगे चावल का आटा इतना हार्ड हो गया, बहुत सख्त है, ये देखिए।
रुमाल से हमने निकाल लिया है बाहर। और अब इसे हम लोग किसी भी ऐसे जो खलबत्ता होता है या कोई भी ऐसा पत्थर, उससे फोड़ लेंगे। बहुत आसानी से फूट जाता है, बस ठोकर मारते जाएंगे ये फूट जाता है। और जितनी भाप निकल रही थी ऐसा लग रहा था बहुत गर्म है, पर इतना गर्म नहीं होता। आराम से हाथों से ऐसे उसको अंगूठे से मसलते हैं तो चिकना होता जाता है। ये देखिए जितनी भी गांठें हैं ना, सब ऐसे आप अंगूठे से ऐसे रब करेंगी ना तो एकदम पाउडर बनता चला जाता है। वापस जैसा चावल का आटा था वैसा हो गया है। हमने लिया है 2 चम्मच तिल, सफ़ेद तिल, 1 चम्मच भर के पूरी अजवाइन, आधा चम्मच हमने भुना जीरे का पाउडर डाला है, रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, आधा चम्मच हम डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, हमने 1 चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच हमने ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, काली मिर्च का पाउडर, नमक हम स्वाद के अनुसार डाल देंगे, हमने आधा चम्मच अमचूर पाउडर लिया है और 1/4 चम्मच हींग डाला है। सारे सूखे मसाले हमने डाल दिए हैं और अब हम डालेंगे बटर। तो हमने इस तरीके से जमा हुआ सब बटर है, तो करीब 3 चम्मच आप समझ लीजिए, अपने अंदाज से 3 चम्मच भर के पूरा बटर डाल देंगे। तो हमने अमूल का बटर डाल दिया है। अब जो हमने ये सूजी भिगोई थी गुनगुने दूध में, खूब अच्छे से फूल गई है, इसे हम इसमें डाल देंगे चावल के आटे में। अब सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मसल लेंगे। बटर, नमक, लाल मिर्च, काली मिर्च, भुना जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, अजवाइन, तिल, सारी चीज़ें। और जीरा नहीं डाला हमने, जीरे की जगह हमने जीरा पाउडर डाला है। आप चाहें तो जीरा डाल सकते हैं। कोई भी मसाले कम ज़्यादा आप अपनी पसंद से कर सकते हैं। सबको अच्छे से मसलने के बाद गुनगुने पानी से हल्के से छींटे लगाएंगे। हल्का हल्का गुनगुना पानी डालते हैं और अच्छे से उसको मलते हैं। तो हमें एकदम अच्छा सा सॉफ्ट डो तैयार करना है। तो इस तरीके से पूरा उसको अच्छे से मसल के गूँथेंगे। कहीं पर अगर आपको गांठ लग रही है चावल के आटे की तो वो ना होने दें, उसको भी मसल लेंगे। और धीरे धीरे आप इसको जब मलेंगे ना तो बहुत सॉफ्ट हो जाएगा। और इस वाले डो के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है खूब अच्छे से रगड़ना। 5 मिनट तक इस आटे को खूब अच्छे से रगड़ेंगे हथेली से, एकदम चिकना करके। अब इसे इस बर्तन में ढक करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद ही हम इसका प्रोसेस शुरू करेंगे। तो ये है हमारी मशीन जिससे हम लोग बनाने वाले हैं चकली। तो हमने स्टार वाला मोड लगाया है, इसमें स्टार से चकली बनती है। और थोड़ा सा ऐसे लेंगे डो, उसको ऐसे सिलेंडर कर लेंगे और हल्का सा ऑयल लगा देंगे जिससे चिकनापन आएगा। और फिर जब हम इसमें डालते हैं ना तो बहुत ही आसानी से निकलता चला जाता है, फिर वो चिपकता नहीं है हमने बर्तन में। और पहले भी मैंने बताया था जितनी भी मशीनें आती हैं ना, मैं सजेस्ट करूँगी ये वाली सबसे अच्छी होती है। स्प्रिंग वाली जल्दी ख़राब हो जाती है। और किसी भी प्लेट में या पॉलीथिन में आप इस तरीके से चकली गोल गोल घुमाते हुए बनाएंगे। लास्ट में जब एंड करते हैं तो उसको चिपका देते हैं, उंगली से प्रेस कर देते हैं ताकि लास्ट वाला कॉर्नर खुले नहीं। तो एकदम पास पास चिपका के बिल्कुल जो चकरी घुमाएंगे तो एकदम पास पास रहनी चाहिए। खुली खुली वाली भी कई बार बिखर जाती है। कढ़ाई में खूब अच्छा सा तेल गरम हो जाए तो पहले हम एक चकली को तल के देखेंगे कि आंच बिल्कुल बराबर है। ये देखिए एकदम परफेक्ट चकली तैयार हो गई है। कलर भी बहुत प्यारा सा करारी करारी सी है। अब हमने एक साथ 3 डाली हैं। एक बार की ज़्यादा मत डालिएगा वरना कई बार आपस में चिपक के फिर वो फटती है। और ये देखिए जैसे ही एक साइड से लाइट ब्राउन सा कलर आता है ना, बस उसको आप ऐसे हल्के से पलट देंगे। और ध्यान रखें बहुत नाजुक होती हैं ये चकलियाँ, इनको बहुत आराम से पलटिएगा वरना कई बार पलटने से भी टूट जाती है। तो हल्के हाथों पलटेंगे और अच्छा सा तेल में रहे, जितने डीप फ्राई करनी है तो डूबी हुई सी रहें। तो बस हमने हर बार 3 चकलियाँ ही फ्राई की हैं ताकि एक बार की ज़्यादा सा आपस में वो ना हो जाए। और ये देखिए कितना सुंदर सा कलर आया है। इस बार भी ये चकलियाँ बिल्कुल परफेक्ट तैयार हुई हैं। इतनी खस्ता हैं ये, बहुत कुरकुरी हैं, बहुत ही टेस्टी हैं। खुशबू की तो पूछो ही मत, और टेस्ट तो इतना अच्छा, सारे मसाले डले हुए हैं और चावल के आटे का करारापन, सूजी का खुसखुसापन,
इतनी बढ़िया चकली हैं। आप कभी भी किसी भी फेस्टिवल में जैसे नाश्ते के लिए बनाते हैं ना दिवाली वगैरह में, तो आप ये चकलियाँ बना सकते हैं। और वैसे भी नाश्ते के लिए आप घर पर भी बना के रख सकते हैं। बहुत ही आसान है और चकलियाँ 3-4 तरह से बनती हैं। अब मैं आपको एक एक करके अलग अलग तरीके से चकलियाँ बनाना बताऊंगी। तो आज जैसे हमने चावल की बनाई है ना, इसी तरीके की मैदे और मूंग की दाल वाली बनती हैं। बहुत ही ज़्यादा कमाल की बनती हैं। जो मूंग दाल वाली चकली होती है ना, मुझे लगता है उससे अच्छा टेस्ट किसी और चकली का नहीं होता। मैं वो भी रेसिपी शेयर करूंगी आपके साथ। एक बार पहले मैंने बनाया था दिवाली के टाइम पर, लेकिन वो काफ़ी पुरानी रेसिपी हो गई है, अब मैं शेयर करूंगी। तो ये देखिए करारी करारी चकलियाँ तैयार हो गई हैं। ध्यान रखिएगा, बहुत सावधानी से डालेंगे। जब आप तेल पे गिराते हैं ना, तो धीमे से डालेंगे और आंच बिल्कुल मीडियम रखें और एक जैसा कलर हो। जैसा आप देख रहे हैं प्लेट में पूरी एक जैसा कलर है, ये नहीं कि कहीं से एकदम डार्क कहीं से लाइट। तो इस बात का ख्याल रखेंगे। जब आप पलटेंगे तो चारों एक साथ पलटें। और ये लास्ट बैच है जिसमें मैंने एक साथ 5-6 डाल दी हैं और धीरे धीरे इनको पलटेंगे। सबका कलर सेम आना है, इसके लिए बिल्कुल वही आंच बिल्कुल एक जैसा रखें टेम्परेचर और पलट धीरे से। और ये सारी की सारी चकलियाँ ऐसे ही मीडियम आंच में ही हमने फ्राई की हैं। ये देखिए, और जब कलर सुंदर सा आ जाता है गोल्डन ब्राउन, बस अब निकाल लेना है, बहुत डार्क नहीं करना है। और ये लास्ट बैच भी हमारा रेडी हो गया। ये चकलियाँ अभी काफ़ी गर्म हैं, इसलिए हम इन्हें ठंडा होने देंगे। और देखिए आप, इनका शेप कितना प्यारा आया है, इनका कलर चक्रिया है, चक्कर घिन्नी, और इतनी कुरकुरी हैं। मैं तोड़ के ऐसे प्लेट में रख रही हूँ तो आप देखिए आवाज़ आएगी। ऐसे जब मैंने इसको खाया ना टुकड़े, तो खर खर कर आवाज़ आ रही थी। मुझे बड़ी हंसी आ रही थी। अगर मैंने वो वीडियो में दिखाया कि मैं खा रही हूँ तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए मैंने प्लेट में ठोकर दिखा के बता रही हूँ। बहुत कुरकुरी बनी है और इसे ठंडा होने के लिए मैंने गैस के ऊपर साइड में रख दिया है कि पानी के छींटे ना लगें, क्योंकि अब मुझे यहाँ का पसारा पूरा साफ़ करना है जो सुबह से ढेर पड़ा हुआ था। अब मैं लगी हूँ, क्योंकि पहले जब सुबह बच्चों का टिफ़िन वगैरह रेडी किया, खाना बनाया था जब, तो वो बर्तन एक बार धुल लिए थे। हमेशा की तरह दाल वाला कुकर था और रोटी के बर्तन थे, वो सारे के सारे अब वो नाश्ता करके गए हैं उनकी प्लेट। और ये जो मैंने अभी चकली बनाई है, ये सारे बर्तन, बस ज़रा सा भी काम करो तो आप समझ ही सकते हैं ये बास्केट कैसे फुल हो जाती है, पता ही नहीं चलता। तो मैंने ये सारे काम कर लिए हैं। इसके बाद तब तक ये ठंडा भी हो गया और ये मेरा साफ़ भी हो गया। और ये कपड़ा मैं ज़्यादातर किचन में मलमल का यूज़ करती हूँ, इसलिए मैं यहीं पर ही धुलती हूँ। जो कपड़े मैं किचन में यूज़ करती हूँ ना, वो मैं बाकी कपड़ों के साथ में नहीं धुलती हूँ, तो उसे भी मैंने फैला दिया है। और यहीं कहीं सूख जाएगा तो मैं उठा के रख लूँगी किचन में। अब ये एकदम ठंडी हो गई चकलियाँ, इनको मैंने इस टपरवेयर के बॉक्स में रखूँगी। एयर टाइट बॉक्स है और काफ़ी अच्छा गहरा है। तो ये देखिए सारी की सारी चकलियाँ इसमें आ गई हैं। देखने में इतनी प्यारी हैं, खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। आज शुभम बहुत खुश होने वाला है, वो स्कूल से आएगा, जैसे पूछेगा खाने में क्या बनाया, तो जहाँ दाल रोटी सब्जी तो मुँह बनाएगा, तो लेकिन चकली सुन के खुश, और फिर खाना भी शौक़ से खाएगा। अब हम लोग खोलते हैं ये बॉक्स। फ्रेंड्स, ये अमेज़न से मंगवाया है हमने चॉपर। इतना बढ़िया चॉपर है ये, सच में मुझे बहुत पसंद आया। मैं आपको दिखाऊंगी कि देखिए मेरा दूसरा वाला कलर सेम है फ्लिपकार्ट वाला, लेकिन वो इससे छोटा है और ये इससे उससे बड़ा है। इसकी ब्लेड्स भी काफ़ी अच्छी हैं और देखिए कलर सेम है, लेकिन जो इसकी क्वालिटी है वो उससे ज़्यादा बेहतर लग रही है मुझे। अब आगे यूज़ करूँगी। तो अभी देखें आप, इसका सारी चीज़ें बिल्कुल इन्होंने कटिंग करके बता रखी है। मैं तो हमेशा चॉपिंग करती रहती हूँ, आपने देखा है, और इसका भी यूज़ करूँगी तो मैं दिखाती जाऊँगी। हर चीज़ की कटिंग का है, इसमें सारी वेजिटेबल्स का। इसका बॉक्स देखिए बड़ा है, इसकी ब्लेड्स बड़ी हैं मेरे पहले वाले चॉपर की अपेक्षा। आप देखिए ये गहरा भी काफ़ी है। इसकी सारी जितनी भी पार्ट्स हैं ना, मुझे ज़्यादा मजबूत लग रहे हैं पहले वाले से। तो अभी मैं दूसरा वाला भी दिखाऊंगी ना, तब आप देखेंगे कंपैरिजन, क्योंकि कई बार जब दो चीज़ें सामने रखी होती हैं तब नज़र आती हैं। ये देखिए मेरा पुराना फ्लिपकार्ट वाला है ना, ये 250 का था, और ये जो अभी नया आया है ये 150 का आया है। ओनली 150 है ना, कितना फ़र्क, 100 रुपये का फ़र्क है रेट में। और मुझे तो ये ज़्यादा बेहतर लग रहा है। इसकी ब्लेड देखिए छोटी सी थी फ्लिपकार्ट वाले की, और उसकी देखिए कितनी बड़ी है। और वो बहुत बड़ा डब्बा है, गहरा सा है,
और जबकि वो फ्लिपकार्ट वाला छोटा है, मेरा वो वाला चॉपर 2 प्याज डालो तो भर जाता था पूरा डब्बा। ये काफ़ी गहरा है। विंटर्स में मैंने गाजर का हलवा इसी से काट काट के बनाया था, कितनी देर तक कसती रहती थी उसी में। अब ये बड़ा डब्बा है तो जल्दी जल्दी हो जाएगा। तो देख रहे हैं आप, जो भी फ्रेंड्स पूछते रहते हैं हमेशा कि आपने कहाँ से लिया है, इसकी लिंक दे। मेरे पास नहीं थी पर मुझे एक बार ये दिखा तो मैंने लिया। अब आप सभी लोग भी ये वाला चॉपर लीजिएगा। थैंक यू।